ये स्विफ्ट एक नंबर है। आगे के शॉर्ट्स में आपको इसके टायर भी बता देता हूँ, एकदम चुम्मेश्वर टायर है। इस बात के लिए अभी से पहली फुर्सत में वीडियो को लाइक करना, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना। ये स्विफ्ट ZDI 2019 का गाड़ी है, ऑटोमेटिक सिंगल ओनर है। 49,000 चला हुआ है, प्राइस 7,49,000। लाइक करने भूल को दे, अच्छे वीडियो को लाइक करो। अगर आपका कुछ भी कार का रिक्वायरमेंट रहेगा ना, अगर आपको कम बजट में चाहिए, मिड बजट में चाहिए, हाई बजट में चाहिए, तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट करो। डीलरशिप आपको अच्छे से गाइड करेगी, क्योंकि इनके पास हर एक बजट की कार अवेलेबल है। टायर देखो भाई, एक नंबर टायर है। टायर के लिए तो लाइक बनता ही है। और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके, खाली सब्सक्राइब नहीं, बेल आइकन भी प्रेस करना।